इन्होंने लोगों की हिचकी दूर करके करोड़ों की कंपनी खड़ी कर दी। ये है डॉक्टर अली। ये देखते हैं कि हॉस्पिटल में अगर किसी पेशेंट को हिचकी आती है तो उसे मेडिसिन देके ठीक किया जा सकता है, कंट्रोल कर दी जाती है। लेकिन अगर किसी नॉर्मल व्यक्ति को हिचकी आती है तो वो अपने घर के देसी जुगाड़ लगाते हैं, जैसे कि लंबी सांस लेना, ज्यादा पानी पीना। फिर भी कई लोगों की हिचकी नहीं रुकती है। यही प्रॉब्लम देख के ये पुश्तल इस पे काम करते हैं और फिर एक प्रोडक्ट बनाते हैं। और फिर ये अपने दो बिजनेस पार्टनर भी बनाते हैं, जिसमें एक को स्किलिंग आती है और दूसरे को मार्केटिंग आती है। फिर ये तीनों मिलकर हिकवे नाम का एक ब्रांड लॉन्च करते हैं। इनके प्रोडक्ट से अगर तुम 2 से 3 बार पानी को सिप करोगे तो हिचकी अपने आप रुक जाएगी। और शार्क टैंक में जाने के बाद इनकी सेल्स 90 करोड़ से भी ज्यादा पहुंच गई। और ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए मुझे फॉलो जरूर करना।